कौन नहीं रहे ये जंगल सफारी ऑन। देखते हैं हाँ क्या क्या देखने को मिलता है। मौसम तो अच्छा हो रहा है, जानवरों को भी अच्छा लगे और हम अच्छे ना लगे। कहीं हमें ले जाए भैया तुम अच्छे लग रहे हो, चलो हमारे साथ। तुम भी चलो, अब हम तुम्हें सफारी हम तुम्हें घुमाएंगे जंगल। और तुम बिल्कुल जंगलों की बिल्कुल गहराई में लेके जाएंगे एकदम। और तो तुम फिर भी रोड पे घूम रहे हो और तुम्हें बिल्कुल एकदम गहराई में लेके जाएंगे। केव्स, अभी तो हम नैनीताल में नकली केव्स देख के आए हैं, फिर वो हमें असली केव्स में लेके जाएंगे। कह रहे वहाँ ऐसे ये नकली में क्या रखा है, आओ कभी केव्स में। अभी तक हमें डियर दिखे हैं और एलिफेंट दिखे हैं, दांतों वाला टस्कर। और अभी देखते हैं बहुत बड़ा। यहाँ पर जब टाइगर आता है सब चिल्लाते हैं। सब मतलब टाइगर आ गया, टाइगर टाइगर इज ऑन। टाइगर इज ऑन।